देखो बारिश का फायदा ना उठा रहा, मजे ना ले रहे हो। ये कोई दरिया नहीं है, ये हमारी तारिक रोड की सड़क है। पानी आ रहा है, नीलम है, में पानी आ रहा है। ये वहां से वहां तक पूरा पानी पानी है, पूरा तारिक रोड पानी से भरा हुआ। ये देखें, ये बच्चे इसमें ऐसे नहा रहे हैं, पानी आ रहा है ऊपर। यहाँ बच्चे ऐसे नहा रहे हैं जैसे जो है दुकानों